हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है एडीएम पाठशाला। आपने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि मैनेजमेंट क्या होता है, कैसे काम करता है, उसका ट्रेडिशनल अप्रोच क्या है और उसका मॉडर्न अप्रोच क्या है। तो आज उसी टॉपिक को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं जो है हमारे मैनेजमेंट के फीचर्स। चलिए ज़रा देखना शुरू करते हैं। आपके मैनेजमेंट के फीचर्स अकॉर्डिंग टू द बुक अगर देखा जाए तो 7 फीचर्स हैं, बट अकॉर्डिंग टू सिलेबस हमारे 8 फीचर्स मैनेजमेंट में इंक्लूडेड हैं। कौन कौन से हैं ज़रा देखते हैं। फर्स्ट वन इज गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। जैसे कि आपने मैनेजमेंट की डेफिनेशन में पढ़ा था, हमारा जो मॉडर्न डेफिनेशन है वो कहता था कि मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस, एक प्रोसेस थी जिसमें हम अपने गोल्स को अचीव करते थे। फर्स्टली अगर मैं ओरिएंटेड की बात करूं, ओरिएंटेड का मतलब होता है अचीव करना, यानी एक ऐसी प्रोसेस जिसमें हम अपने गोल्स को अचीव करते हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले गोल्स की, तो यहाँ गोल्स हमारे 2 तरीके के हैं। एक मैनेजमेंट को ऑपरेट करने वाले लोग और एक मैनेजमेंट को जो ऑपरेट कर रहे हैं, उनके अंडर में जो काम कर रहे हैं हमारा यानी स्टाफ, हमारे एम्प्लॉयज़, वो सारे लोग। तो 2 पार्टीज हो गई, एक तो उसको ऑपरेट करने वाली और एक उनके अंडर में काम करने वाली। तो अगर देखा जाए तो ऑर्गेनाइजेशन यानी हमारी जो होल ऑर्गेनाइजेशन है उसके भी कुछ गोल्स हैं, एंड सेकेंडली जो लोग काम कर रहे हैं उनके कुछ अपने अपने इंडिविजुअल गोल्स भी हैं। जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन चाहता है कि भाई हम सक्सेस करें, कंपटीटर से हम compete करें, सेल्स टारगेट हमारा हाई हो, प्रॉफिट अर्निंग हो। इसी तरीके से इंडिविजुअल की नीड्स की बात की जाए, वो भी चाहते हैं हमारा प्रमोशन हो, सैलरी इंक्रीमेंट हो जाए। तो इस तरह के उनके इंडिविजुअल गोल्स हो गए, तो दोनों को साथ में लेकर चलना ज़रूरी है। तो मैनेजमेंट कहता है कि हम अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं इंडिविजुअली भी और ऑर्गेनाइजेशनली भी। तो दोनों में एक कोऑर्डिनेशन बनाना होगा जिससे इंडिविजुअल गोल्स भी अचीव हो जाएं और ऑर्गेनाइजेशन गोल्स भी अचीव हो जाएं। सेकेंड पे चलते हैं परवेसिव। मैनेजमेंट एक परवेसिव प्रोसेस है। परवेसिव यानी फैला हुआ। अब फैला हुआ का सेंस क्या है? परवेसिव कहता है कि मैनेजमेंट हर तरीके के ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है। ऑल टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कैसी भी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे प्रॉफिटेबल हो या नॉन प्रॉफिटेबल हो, चाहे इकोनॉमिकल हो, चाहे सोशल हो, चाहे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हो। सेम एज ऑल साइज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कैसी भी ऑर्गेनाइजेशन हो, छोटी हो बड़ी हो, कैसी भी ऑर्गेनाइजेशन है, मैनेजमेंट हर तरह की ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करता है। नेक्स्ट वन इज मल्टी डायमेंशनल। मल्टी डायमेंशनल में आप आगे देख सकते हैं, यहाँ हमारे फर्दर उसको क्लासिफाई किया गया है वर्क, पीपल एंड ऑपरेशन। सबसे पहले वर्क की बात करते हैं। वर्क कहता है कि जैसी ऑर्गेनाइजेशन होती है हमारे, वो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कुछ नेचर्स हैं, तो जैसी ऑर्गेनाइजेशन का नेचर होगा हमारी वर्किंग भी उसके नेचर पर ही डिपेंड करेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर एक हॉस्पिटल की बात करें तो हॉस्पिटल का नेचर क्या है? पेशेंट्स को ट्रीट करना। तो वहाँ जो डॉक्टर्स का काम है वो पेशेंट्स को ट्रीट करना है। सेम एज स्कूल्स का काम क्या है? एजुकेशन प्रोवाइड कराना। तो जैसा ऑर्गेनाइजेशन का नेचर होगा वैसी ही उसकी वर्किंग भी होगी। सिमिलरली नेक्स्ट है हमारा पीपल। अगर हम पीपल की बात करते हैं, मैनेजमेंट लोगों से मिलकर बना है, तो जब लोगों से मिलकर बना है तो लोगों की नीड्स एंड वांट्स का ख्याल रखना भी ज़रूरी है। अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ का ख्याल नहीं रखेंगे तो वो आपका भी ख्याल नहीं रखेंगे। नेक्स्ट वन इज ऑपरेशन। एक मैनेजमेंट के अंदर कुछ ऑपरेशंस होते हैं। ऑपरेशंस का मतलब इनपुट को डिजायर्ड आउटपुट में कन्वर्जन करना, उसको ट्रांसफॉर्म करना। तो इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करने का काम ऑपरेशन एक्टिविटी करती है। तो आई होप ये तीनों आपको क्लियर हो गए होंगे। तो मल्टी डायमेंशनल, वर्क, पीपल एंड ऑपरेशन। वर्क कहता है अकॉर्डिंग टू नेचर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन हमारा वर्क डिपेंड करता है। पीपल कहता है कि पीपल्स की नीड एंड वांट
यानी इंडिविजुअल नीड्स एंड वांट्स का ख्याल रखना ज़रूरी है। नेक्स्ट, ऑपरेशन, इनपुट्स को आउटपुट में कन्वर्ट करने की एक प्रोसेस। नेक्स्ट आगे चलते हैं, मैनेजमेंट इज अ कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस। कॉन्टिन्यूअस यानी लगातार, तो जब लगातार है दैट मीन्स नेवर एंडिंग प्रोसेस, नेवर एंडिंग, ना खत्म होने वाली। मैनेजमेंट खत्म होने वाला नहीं है, मैनेजमेंट के अंदर बहुत सारी प्रोसेस लगातार बेसिस पर काम करती हैं। कैसे काम करती हैं ये आपको थोड़ा और क्लियर होगा, अभी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, उसके फंक्शंस जब पढ़ेंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा कि ये कैसे कॉन्टिन्यूअस रहता है। तो ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा, नेवर एंडिंग प्रोसेस, काफ़ी बार आपको केस स्टडी में नेवर एंडिंग मिलेगा, कंटिन्यूअस नहीं मिलेगा। तो अगर आपको वो नेवर एंडिंग प्रोसेस बोल रहा है दैट मीन्स वो कंटिन्यूअस की बात कर रहा है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, ग्रुप एक्टिविटी। देखिए अभी मैंने ऊपर आपको बताया था कि मैनेजमेंट सिंगल एक्टिविटी नहीं है, इंडिविजुअल एक्टिविटी नहीं है। मैनेजमेंट चलता है लोगों से, एक बंदा हर चीज़ को मैनेज नहीं कर सकता। सेम हमारी इकोनॉमी में अगर पीएम हमारी इकोनॉमी को मैनेज करे तो वो अकेले उसको मैनेज करने वाले नहीं हैं, उनके अंडर में भी बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, वो अपना काम भी डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, तब जाके वो आप हमारी इकोनॉमी को मैनेज कर पा रहे हैं। सेम एज हमारा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है वो लोगों के बिना नहीं चल सकता, ऑपरेट ही नहीं हो सकता। दैट मीन्स मैनेजमेंट किससे मिलकर बना? लोगों से। तो याद रखना है, मैनेजमेंट ग्रुप एक्टिविटी है, आइसोलेट एक्टिविटी नहीं है, इंडिविजुअल एक्टिविटी नहीं है, सिंगल एक्टिविटी बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट वन इज इंटैंजिबल। इंटैंजिबल यानी जो हमें दिखती नहीं है। अब जब दिखती नहीं है दैट मीन्स सिर्फ उसको फील किया जा सकता है। जैसे गर्मी दिखती है क्या? सर्दी दिखती है क्या? नहीं दिखती, लेकिन उसको फील किया जा सकता है। सेम एज मैनेजमेंट भी हमें दिखाई नहीं देता, लेकिन उनकी जो भी एक्टिविटीज मैनेजमेंट के अंदर हो रही हैं उन एक्टिविटीज को हम फील कर सकते हैं। अब फील कैसे कर सकते हैं? अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में कोई एम्प्लॉय उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करके सेटिस्फाइड नहीं है दैट मीन्स वहाँ का मैनेजमेंट अच्छा नहीं है। लेकिन अगर वहाँ के एम्प्लॉय सेटिस्फाइड है, गोल्स अचीव कर रहे हैं, दैट मीन्स वो मैनेजमेंट बेटर है। तो सिमिलरली अगर देखा जाए तो इंटेंजिबल यानी जो हमें दिखता नहीं है, सिर्फ हम उसको फील कर सकते हैं। नेक्स्ट वन इज डायनेमिक। डायनेमिक यानी चेंजेबल। चेंजेबल बदलते रहना, मौसम बदलता है, ऐसे ही हमारा इन्वायरमेंट भी बदलता है। कैसे इन्वायरमेंट बदलता है? नए कॉम्पिटिटर का आ जाना, अचानक से प्राइसेस में इंक्रीमेंट हो जाना या डिक्रीमेंट हो जाना, सेम हमारा किसी एम्प्लॉय का हमारी ऑर्गेनाइजेशन को छोड़कर चले जाना। तो बहुत तरह के चेंजेस हैं जो हमारे बिजनेस को फेस करने पड़ते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज की वजह से, सरकार की पॉलिसीज की वजह से, टैक्सेशन के बढ़ने या घटने की वजह से। तो जितने भी चेंजेस आते हैं उनको हमें अपने बिजनेस में अडॉप्ट करना पड़ता है। अगर हम उनको अडॉप्ट नहीं करेंगे तो हम बिजनेस को आगे कैरी ओवर नहीं कर पाएंगे, रन ओवर नहीं कर पाएंगे और पीछे रह जाएंगे, और हमारे जो कॉम्पिटिटर हैं वो हमसे विन ओवर कर जाएंगे। तो अगर हमें विन ओवर करना है तो इस डायनेमिक इन्वायरमेंट को समझना बहुत ज़रूरी है। यानी जो भी चेंजेस हमारे इन्वायरमेंट में आ रहे हैं उनको समझना ज़रूरी है एंड उनको अपने बिजनेस में अडॉप्ट करना ज़रूरी है। नेक्स्ट वन, बैलेंस बिटवीन इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी। आपको याद हो हमने पिछले वीडियो में इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी से रिलेटेड एक केस स्टडी भी की थी और मैंने आपको वहाँ ये दोनों कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझाए भी थे कि व्हाट इज़ इफेक्टिवनेस एंड व्हाट इज़ एफिशिएंसी। आई होप आपको याद होंगे। और मैंने आपको बताया भी था कि इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी दोनों के बीच में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। कैसे बैलेंस होना ज़रूरी है, मैंने आपको उससे रिलेटेड एक केस स्टडी भी कराई थी कि अगर हम किसी भी काम को टाइम पर कंप्लीट कर लेते हैं लेकिन कॉस्ट मैनेज नहीं कर पाते तो फिर ऐसे में उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का कोई मतलब ही नहीं है। आप समय पर काम पूरा कर रहे हैं लेकिन कॉस्ट मैनेज नहीं कर पा रहे, या फिर आप कॉस्ट तो मैनेज कर लेते हैं
लेकिन गिवन टाइम पीरियड में आप उस टारगेट को अकॉम्प्लिश नहीं कर पाते हैं। तो दोनों के अंदर बैलेंस होना ज़रूरी, टाइम पर भी काम होना है, मिनिमम वेस्टेज के साथ काम होना है और कॉस्ट भी मिनिमम आनी है। आई होप आपको ये सारे फीचर्स समझ में आए होंगे, और अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर सकूँ। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ मज़ेदार टॉपिक्स के साथ। तो बी सेफ, स्टे होम एंड गो कोरोना।